बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं फ़्राइज़ बना रही हूँ। बाज़ार के फ्रोज़न फ़्राइज़ जैसे क्रंची और क्रिस्पी होंगे। मैं 1 किलो आलू के फ़्राइज़ बना रही हूँ। अब मैं आलूओं को फिंगर शेप में काट लूँगी। अब मैं उबलते हुए पानी में हस्बे ज़ायका नमक डालूँगी और आलू जो मैंने काटे थे वो इनके अंदर शामिल कर दूँगी और 2 मिनट के लिए इनको बॉईल कर लेंगे। मैं इनका पानी निकाल दूंगी और इनको 15 मिनट का रेस्ट दे दूंगी। हाफ कप मैंने ब्राउन फ्लावर लिया, इसके अंदर 2 टेबलस्पून मैदे के ऐड करके मिक्स करके इसमें शामिल कर देंगे। 1 टेबलस्पून ब्लैक पेपर डाल देंगे और हस्बे ज़रूरत नमक डालकर मिक्स कर लेंगे। अब इनको हम हाफ फ्राई करेंगे। और एक प्लेट के अंदर निकालते जाएंगे। अब हम इनको ठंडा होने के लिए रख देंगे। कंटेनर में डाल देंगे। अब इनको हम फ्रीज कर देंगे। जब भी आपका दिल चाहे आप इनको निकालें, फ्राई करें, खुद भी खाएं और बच्चों को भी खिलाएं। आप इस पे हल्का सा चाट मसाला भी छिड़क सकते हैं।